हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे और वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही अलग तरह की वीडियो लेके आई हूँ। स्नेजिंग चैलेंज वीडियो, जो कि एक रिक्वेस्टेड वीडियो है। किसी ने मुझसे रिक्वेस्ट किया था तो मैंने सोचा चलो आज मैं यही कर लेती हूँ। तो जब मैं बहुत छोटी थी तो ये मैं कभी कभी ट्राई करती थी, लेकिन अब मैं नहीं करती हूँ। लेकिन मैं आप लोगों के लिए कर रही हूँ और देखते हैं कैसे मैं कर पाती हूँ, छींक आती है कि नहीं। और उसके लिए मैंने ये लिया है और साथ ही साथ मैंने ये हैंकी लिया है। तो स्नेजिंग चैलेंज मतलब कि ज़बरदस्ती छींके लाना। तो मुझे इसे छींके आती है कि नहीं, और मुझे थोड़ा फ़नी भी लग रहा है। बट वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों को ये बता दूं कि अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिएगा, और अगर मेरे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और चलिए मैं करती हूँ, मैं इसे कितनी छींके लाती हूँ मैं आप लोगों को दिखाती हूँ। और मेरे बच्चे हंस रहे हैं। तो मैं चलिए स्टार्ट करती हूँ। काफ़ी फनी लग रहा है और मज़ा भी आ रहा है। एक्चुअली जब मैं छोटी थी तो जब मुझे जुकाम हो जाती थी तो मैं कभी कभी मम्मी को दिखाने के लिए कुछ भी ले लेती थी और ऐसे ही करके छींके लाती थी, ताकि मेरी मम्मी को लगे कि मुझे मुझे जुकाम सचमुच में हो गया है। और देखिए मेरी आंखों में पानी भी आ गया है। अभी नहीं आ रही। मेरी आंखों में पानी आ गई है। मेरी आंखों में पानी आ गया है। एक्चुअली ये हार्मफुल भी हो सकता है, लेकिन मज़ा आ रहा मुझे। आज किसी की रिक्वेस्ट मैं पूरी कर रही हूँ। फर्स्ट टाइम मैं ये चैलेंज अपने यूट्यूब चैनल पे लेके आई हूँ। छः बार छींके आ चुकी है और देखिए मेरे आंखों में पानी भी आ चुका है। तो अब हो
चुका, इससे ज़्यादा मैं नहीं कर पाऊँगी। तो ये थोड़ा बहुत मुश्किल नहीं था, अच्छा था, अच्छा लगा करते हुए, काफ़ी मज़ा आया, थोड़ा फ़नी भी लगा। और अब मैं अपनी वीडियो का द एंड करती हूँ। और अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, और अगर मेरे चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और अगर ऐसी कोई और रिक्वेस्ट हो तो आप ज़रूर मुझे बताइएगा, मैं आप लोगों की रिक्वेस्ट ज़रूर पूरी करूँगी, कोशिश करूँगी कि मैं आप लोगों की रिक्वेस्ट पूरी करूँ। और तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर ऑल।